मित्रों, बरसात आते ही और ठंड के मौसम आते ही खांसी की बीमारी बहुत परेशान करने लगती है। आज आपको कुछ ऐसे उपाय बताए जाएंगे जिससे खांसी से आप छुटकारा पा सकते हैं और आराम महसूस कर सकते हैं। तो मित्रों, गर्म पानी में सॉल्ट मिलाकर गरारे करने से खांसी के रोग में बहुत फ़ायदा मिलता है और कफ निकल जाता है। कफ निकलते ही आराम मिल जाता है। तो गर्म पानी में सॉल्ट डाल के गरारे करें। आंवला में विटामिन सी होता है जो ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर करता है। अपने खाने में आंवला शामिल करके आप एंटीऑक्सीडेंट को बढ़ा सकते हैं। यह इम्यूनिटी को बढ़ाता है। तो रोज़ कम से कम एक आंवला खाएं, चाहे चटनी की तरह खाएं बना के, या आंवला मुरब्बा खाएं, या आंवला का अचार बनाकर खाएं। मित्रों, जिनको खांसी की शिकायत है उन्हें चाहिए कि गर्म पानी का प्रयोग करें। गर्म पानी से गले में फंसे हुए कफ को दूर किया जा सकता है। तो गर्म पानी का सेवन करें। खांसी में आधा चम्मच शहद लेकर उसमें एक चुटकी इलायची, जो छोटी इलायची होती है, उसको पीसकर मिला दें और आधा चम्मच नींबू का रस मिलाकर दिन में 2-3 बार लेने से खांसी में बहुत असर पड़ता है। मित्रों, खांसी रोग में गर्म दूध में हल्दी डालकर, चाहे पिसी हुई हल्दी डालें, चाहे कच्ची हल्दी को पीसकर उसका रस मिलाकर बना सकते हैं। ये एंटीऑक्सीडेंट है। इसके अलावा हल्दी में एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो संक्रमण को लड़ने में मददगार होते हैं। मित्रों, अगर खांसी हो जाए तो सब्जियों में लहसुन का तो प्रयोग होता ही है, लेकिन इसकी कलियां निकालकर और भूनकर खाने से खांसी रोग में बहुत आराम होता है। ये शरीर को गर्माहट देती है। मित्रों, खांसी में अदरक के बारीक बारीक टुकड़े करके तवे पर भूनकर काला नमक मिलाकर खाने से और चूसने से खांसी के रोग में बहुत फ़ायदा होता है। अदरक का रस 5 ग्राम ले लें और 5 से 10 ml शहद मिलाकर चाटने से भी खांसी में बहुत फ़ायदा मिलता है। खांसी रोग में अनार का रस भी बहुत राहत देता है। ये पोमग्रेनेट जूस है और इसका जूस खांसी के रोग में बहुत फ़ायदा देता है। इसमें थोड़ा सा पिपली पाउडर और अदरक की 4-5 बूंदें भी साथ में मिलाने से बहुत अच्छा फ़ायदा देता है। अगर खांसी के साथ में कफ आ रहा हो, बलगम आ रहा हो, तो बहुत बेचैनी बढ़ जाती है। इससे बचने के लिए काली मिर्च के पाउडर को 1 ग्राम के करीब काली मिर्च का पिसा हुआ पाउडर ले लें और 5 ml जो है शहद मिला लें। उसको 3 या 4 बार चाटने से, दिन में 3-4 बार चाटने से बहुत असर पड़ता है। तो ये मित्रों, मैंने आपको बताए खांसी को कंट्रोल करने के उपाय। इनमें से कोई जो आपको उचित लगे करें। ये खांसी को कंट्रोल करने में बहुत सहायक है। मित्रों, ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ नमस्कार। नेत्रपाल दुर्गादास कुशवाहा, कल्याण।